अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप देख रहे हैं आयशा वर्ल्ड। मुहतरम नाजरीन, सर्दी खांसी का होना एक आम सी बात है, लेकिन ठंड में हल्की सी भी लापरवाही हमें इसकी चपेट में ले जाती है। अगर बार बार दवा लेने पर भी आपको इससे छुटकारा नहीं मिल रहा है तो ये नुस्खा आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को एंड तक देखें और ये नुस्खा आपकी पुरानी से पुरानी खांसी और बलगम को जड़ से ख़त्म कर देगा। और ख़ासकर रात को सोते वक्त जिसे खांसी की परेशानी रहती है उसके लिए ये नुस्खा किसी अमृत से कम नहीं। और दोस्तों, रात को खांसते खांसते कभी धौंस लग जाता है, फंदा लग जाता है और इसको लेकर उल्टी सी महसूस होती है, और आपकी खांसी की वजह से तो आपकी पूरी फैमिली डिस्टर्ब हो जाती है। अगर ऐसी दिक्कत आपको भी है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप बस यकीन के साथ हमारे नुस्खे को इस्तेमाल करके फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। नुस्खा देख सकते हैं आप अपनी स्क्रीन पर। जी हाँ दोस्तों, ये नुस्खा आपका सिर्फ 3 चीज़ों से तैयार होगा। अलसी के बीज 12 ग्राम, कलौंजी का तेल 15 कतरे, शहद 20 ग्राम। सबसे पहले अलसी के बीज कूटकर 1 पाव पानी में डालें और चूल्हे पर रख दें। जब पानी आधा रह जाए तो छान कर इसमें 15 कतरे कलौंजी का तेल और 20 ग्राम शहद डालकर खूब अच्छी तरीके से मिक्स कर लें और रात के खाने के आधे घंटे बाद पी लें। 3 से 4 दिन के इस्तेमाल से ही खांसी और बलगम जैसी परेशानी से हमेशा के लिए निजात मिल जाएगी। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ।